जंगल के किनारे पर एक विशाल बरगद का पेड़ था। उसकी एक डाल पर तोता बैठता, रंगीन, चंचल और हर किसी की बात नकल करने वाला। दूसरी ओर बुलबुल रहती। उसकी आवाज इतनी मधुर थी कि रात का सन्नाटा भी उसकी धुन सुनकर झूम उठता। पहली मुलाकात में ही तोते ने मजाक किया, तुम्हारी आवाज तो अच्छी है, लेकिन रंगों में तो मैं आगे हूँ। बुलबुल मुस्कराई और बिना सुरों के रंग फीके पड़ जाते हैं। यहीं से उनकी अनोखी दोस्ती शुरू हुई, हंसी और गीत का मेल। धीरे धीरे तोते के चुटकुले और बुलबुल के गीत एक दूसरे के जीवन का हिस्सा बन गए। दिन में तोता जंगल को हंसाता, रात में बुलबुल गीत सुनाती। उनकी जुगलबंदी ने पूरे जंगल को मंत्रमुग्ध कर दिया। लेकिन दिल की गहराई में दोनों समझते थे कि यह सिर्फ दोस्ती नहीं है। तोता महसूस करता था कि बिना बुलबुल के उसके शब्द बेमानी हैं, और बुलबुल जानती थी कि बिना तोते की हंसी उसके सुर अधूरे हैं। एक दिन जंगल पर भयानक तूफान आया, पेड़ टूट गए, डालियां बिखर गईं। तोता और बुलबुल अलग हो गए। तोता नदी के पार उड़कर एक गांव की तरफ चला गया, जबकि बुलबुल अकेली टूटे पेड़ पर रह गई। तोते ने गांव में इंसानों से सुना कि बुलबुल की आवाज अब कमजोर हो गई है, शायद वह फिर कभी नहीं गा पाएगी। तोता घबरा गया। उसने सोचा, अगर उसकी धुन खो गई तो मेरी हंसी किस काम की। तोते ने इंसानों से नकल करना सीख लिया। वह कविताएं, शेर, कहानियां दोहराने लगा ताकि वह बुलबुल का खोया गीत लौटा सके। उधर बुलबुल अपनी टूटी आवाज को वापस पाने के लिए हर रात अलग अलग सुरों का अभ्यास करती, भले ही दर्द होता। जब वे दोबारा मिले, तोता ने पहली बार मजाक नहीं किया। उसने बुलबुल से कहा, अगर तुम्हारे सुर खो गए हैं तो मैं अपने शब्द तुम्हें उधार दे दूंगा। बुलबुल ने आंसुओं के बीच मुस्कुराकर कहा, और अगर तुम्हारे शब्द कभी थक जाएं तो मैं उन्हें अपने सुरों से सहारा दूंगी। एक रात पूर्णिमा के चांद तले पूरा जंगल जमा हुआ। सबको लग रहा था कि बुलबुल गा नहीं पाएगी। तोते ने शुरू किया, पहले इंसानों की नकल, फिर अपनी ही कल्पना से कविता। धीरे धीरे बुलबुल ने साथ दिया। उसकी आवाज कांप रही थी, लेकिन तोते के शब्दों ने उसे सहारा दिया। और फिर जादू हुआ, बुलबुल की खोई हुई धुन लौट आई। उसकी आवाज और भी गहरी और भी भावुक हो गई। जंगल गूंज उठा, हंसी और गीत का ऐसा संगम जिसे किसी ने पहले न सुना था। कठिनाई ने उनके प्यार को तोड़ा नहीं, बल्कि और मजबूत बना दिया।